में स्वागत है आपका। ये आज मधुवानी है, डाबर कंपनी का है। एक्चुअली जो सितोपलादी और हनी मिक्स करके खाता है ना, तो उसकी तरह ये मिक्स करने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। ये ऑलरेडी पेस्ट बना हुआ ही आता है। इसमें हनी वगैरह बहुत सारे कंटेंट ऐड है उसमें, और ये पूरा हर्बल है और डाबर कंपनी का ही है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है। ये देख लीजिए, इसमें सितोपलादी है और बहुत सारे हैं इसमें कंटेंट डाले हुए हैं। उसमें हनी वगैरह है, तो ये अपने बॉडी के लिए भी अच्छा है और सर्दी जुकाम इम्यूनिटी के लिए भी बहुत अच्छा है। अभी क्लाइमेट चेंज होएगा तो बच्चे बड़े सबको जिन प्रॉब्लम है, हाँ खाली जो डायबिटिक पेशेंट है उनके लिए नहीं चलेगा, क्योंकि उसमें हनी है तो थोड़ा शुगर का ये हो सकता है, तो डायबिटीज़ पेशेंट न लें। बाकी बच्चे बड़े और बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि अपन जो ये सिरप वगैरह देते हैं एलोपैथिक, तो इसमें ये बहुत हो जाता है बच्चों को मजे, उसके साइड इफ़ेक्ट के भी चांसेस रहते हैं, तो आप ये दे सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स। तो इस तरह के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। थैंक्स।